हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। जैसा कि कल मैंने अपना मेंस का रिव्यू दिया था सीजीएल का, जो कि पेपर हुआ था, और बहुत से लोगों का प्रॉब्लम था कि डीईएसटी यानी कि जो डेटा एंट्री टाइप था वो कैसा हुआ, क्या उसमें पूछा गया और कैसा रहा और कितना उसमें करना है। उसके बाद बहुत से लोग थे जो कि पेपर दे चुके हैं, अपनी टाइपिंग दे चुके हैं और उसमें लास्ट में जैसे मदर्स नेम लिखना था उसको सेव नहीं किए वो लोग, तो बहुत से लोग डर रहे थे। तो उसके ऊपर ये वीडियो होने वाली है। सबसे पहले क्या है कि जब आप डीईएसटी का टाइपिंग जाएंगे देने, तो आपको पहले तो 20 मिनट पहले तो जानते ही कि आपको लॉगिन करा दिया जाता है। उसके बाद सब आई एम रेडी टू जब बिगिन होता है तो आपको 10 मिनट का पहले मॉक टाइपिंग आएगी। मॉक टाइपिंग किस लिए दी जा रही है कि जिससे आप कंफर्म कर पाएँ कि आपका जो बटन है कीबोर्ड के वो काम कर रहे हैं कि नहीं। जैसा कि आप उसमें सारे वर्ड्स, जैसे आपके 10 मिनट की टाइपिंग होगी ये मॉक टाइपिंग, इसमें आप अपनी प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, चेक भी कर लेंगे कौन सी बटन काम कर रही है कौन सी नहीं। जैसा कि मैं टाइप कर रहा था तो मेरे में जो स्पेस है वो एक बार दबाने पे डबल क्लिक हो जा रही थी, आगे चली जा रही थी। तो ऐसी प्रॉब्लम्स के लिए उसको बनाया गया मॉक टाइपिंग, जिससे कि यदि आपकी कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप उसको तुरंत चेंज करवा लेंगे इससे भी कह के। वहाँ पे सारे लोग इसके लिए उपस्थित रहेंगे। और दूसरी बात ये, जैसे ही आपकी 10 मिनट की मॉक टाइपिंग ख़त्म होगी आपको 3 मिनट का ब्रेक दिया जाएगा, जिसमें आप अपने आप को नॉर्मल कर लें, जिससे कि आप अपनी असली टाइपिंग दे पाएँ। तीसरी बात ये कि जैसे बहुत से लोग हैं, जैसे मैं खुद भी हूँ, कभी प्रैक्टिस तो नहीं की हमने टाइपिंग की। टाइपिंग मैंने खुद 2 उँगली से दी है और 2 उँगली से देने में वहाँ पे आपको 2000 कीवर्ड टाइप करने हैं 15 मिनट में। 2000 कैसे हो जाएंगे? आपका यदि पूरा पैराग्राफ खत्म हो जा रहा है तो आपके 2000 तो वर्ड हो गए, यानी कि उसमें यदि आपका चाहे जितना भी एरर होगा आप आराम से क्वालिफाई हैं। जो भी 1900 प्लस की डिप्रेशन डाल दे रहा है आराम से वो पास ज़रूर हो जाएगा। उसके अलावा जो 1800 प्लस कर रहे हैं उनके लिए, तो उनके लिए भी पूरे, जो लोग 1800 टाइपिंग कर ले रहे हैं, 1800 जो कि डिप्रेशन, जैसा आप उसमें जब फिनिश करेंगे ना तो आप लास्ट में 15 मिनट की जैसे आपने टाइपिंग कंप्लीट की तो तुरंत आपको उस पर लिख करके आएगा कि आपने 15 मिनट में इतने की डिप्रेशन किए हैं, 1800, 1900, 2000, जिसका जो भी आए। तो अब जैसा कि अब 1800 प्लस हो रहा है तो यानी आपके 200 तो वैसे ही छूट गए, तो यानी ये एरर में गिन जाएंगे। तो 200 हो गए 2000 के 10%, और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए 25% की छूट है। इसके अलावा जनरल के लिए 20% की छूट है और शायद 30% की छूट SC ST के लिए। तो ये रही बात इसकी। और चौथी बात ये कि जब आपकी टाइपिंग फिनिश होती है तो आपको उसमें मदर्स नेम लिखने के लिए आएगा। तो आप किसी तरीके से उसमें मदर्स नेम अपने लिख सकते हैं कि फर्स्ट लेटर को कैपिटल करके, उसके बाद जैसे अगर पूजा नाम है तो P कैपिटल, OOJA स्मॉल में, फिर एक स्पेस और नाम है। इस तरीके से अपना टाइटल दे सकते हैं। उसके बाद वहाँ नीचे सेव का ऑप्शन रहेगा, सेव पे आप क्लिक कर देंगे। अगर सेव पे क्लिक करने के बाद वो सेव नहीं हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, वो ऑटो सेव हो जाएगा अपने आप, जैसे आपका 3 मिनट का टाइम खत्म होगा उसके बाद। अब बात करते हैं टाइपिंग कैसे करें उसमें। तो टाइपिंग करने के लिए देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि आपको वर्ड्स ज़रूर याद होने चाहिए। जैसे कि आप कोई पैराग्राफ पढ़ रहे हैं, लिखा है कि इंडिया इज़ माई कंट्री, तो आप उसको तुरंत जल्दी से इंडिया इज़ माई कंट्री जैसे आपने पढ़ लिया तो आप यहाँ पे पूरा लिख लें लाइन से, इंडिया इज़ माई कंट्री, स्पेस दे करके। इस तरीके से लिखा आपका ध्यान तुरंत चला जाता है, तभी आप जल्दी कर पाएंगे। कभी मेरी प्रैक्टिस नहीं थी फिर भी मैंने 1880 वर्ड्स कीवर्ड्स मैंने टाइप किए हैं वहाँ पे। अब देखिए क्या होता है। वैसे मेरी उम्मीद है कि टाइपिंग तो क्वालिफाई हो जाएगी। अब बात करें कि ये हो गई। और दूसरा बात ये कि जो कैप्स लॉक बटन होती है, कैप्स लॉक से कभी आप कैपिटल लेटर का इस्तेमाल ना करें। जैसे इंडिया लिखना है तो कैपिटल I अगर लिखा हुआ दिख रहा है उसमें, तो आप कैप्स लॉक एक बार क्लिक करेंगे, I दबाएंगे, फिर कैप्स लॉक करके ऑफ करेंगे तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम जाएगा। आप डायरेक्ट शिफ्ट बटन को दबाए रहिए और I दबाइए, छोड़ दीजिए शिफ्ट, फिर एंड DIA लिखेंगे आप स्मॉल में, वो अपने आप से लिखाएगा। इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिए, इससे आपका टाइम थोड़ा सा बचत होगा। बस यही था। और इसको आप टेंशन छोड़ दीजिए कि यदि आप नाम नहीं लिख पाएँ, सेव नहीं कर पाएँ लास्ट में मदर्स नेम जब पूछता है, तो वो आपका सेल्फ वेरिफिकेशन होता है 3 मिनट के लिए। 3 मिनट की टाइम उसमें दी जाती है, आराम से आप कर सकते हैं। बस यही था, इसमें इतना ही DEST टाइपिंग में हो रहा है। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ओके, थैंक यू।